Hello, welcome back to my channel. This is called the separator pipe. We are making now. What we're bringing now. This is called the bin. Here, we need 82 to 84 pieces. This kind of pipe. ये सेपरेटर पाइप बना रहा है अभी यहाँ में भी थोड़ा सा बना हुआ है। ऊपर में जो है इसकी पेन बोलता है, ये दोनों ड्रॉप काटना पड़ेगा। फर्स्ट नीचे वाला काटेगा, उसका बाद सेकेंड टाइम वहाँ में फिटिंग करने के बाद काटेगा। ये भी बाकी है। अभी जो लेड मिश में भी लगा हुआ है। ये एक्चुअली ये 26 है, 26 डाया होगा। ये कटिंग करना है, ये 26 डाया बनाएगा। ये टूल्स है, इसको इसी से काटना है। पाइप तो अंदर में ठोका हुआ है, टाइट किया हुआ है पूरा। और भी है, यहाँ में थोड़ा बना हुआ है, सब सेम का है। देखे तो अगली बार मिलेंगे। ये 26 mm बनाना है। डाया दिखाएगा फेस। हाँ दिखा बोलो बात। इसका ये 7 mm का पाइप है। क्या बोलता है उसको, 7 mm का क्या बोल गया, सेपरेटर पाइप बोलता है इसको, सेपरेटर पाइप।